सर ये जो बूटा जो कैमरे के आगे ना 12 नंबर पोस्ट के सामने जो कैमरे के आगे आ रहा, ये नवाज भाई उसको काट रहे हैं। ये काशिफ है नीचे खड़ा। और सर ये पानी ग्राउंड को पूरा पानी ये लग गया सर। देखो ये अभी मोटर 8 बजे सर मोटर अभी बंद की है। ये पूरा पानी इधर ना ग्राउंड में पूरा पानी लग गया ये। और ये नवाज भाई हैं, ये बूटा जो 12 नंबर पोस्ट के सामने कटने वाला था। और ये काशिफ है। ओके अल्लाह हाफ़िज़ सर।